बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम बर्ड्स प्लैनेट्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज के वीडियो का टॉपिक एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में है कि ऑस्ट्रेलियन पैरेट की जो फीमेल पैरेट्स हैं उनकी आइज़ ख़राब हो रही है, उनसे बाल झड़ रहे हैं, पानी निकल रहा है, यहाँ आइज़ जो हैं वो चिपक रही हैं, जुड़ रही हैं। तो आज इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे, अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो आज की वीडियो का टॉपिक मैंने काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन की बेस पर वीडियो बनाने को बेहतर समझा है, क्योंकि क्वेश्चन ये आ रहे थे कि हमारी जो फीमेल पैरेट हैं उनकी आइज़ ख़राब हो रही हैं। पिक्चर भी सेंड की गई व्हाट्सएप ग्रुप पर, तो मैंने वो देखी। अब यहाँ पर आपको मैं बताता चला जाऊँ कि जब भी केज के अंदर गंदगी होगी, याद रखिएगा बात, जब केज के अंदर, मटकी के अंदर गंदगी होगी और फीमेल पैरेट लगातार उस मटकी के अंदर बैठी रहेगी, तब आपको इस किस्म के मसले का सामना ज़रूर करना पड़ेगा। ख़ुसूसन चेंज मौसम में, जब मौसम बदल रहा होता है, तब ये चीज़ें ज़रूर आपको फेस करना पढ़ सकती हैं अगर आपने प्रॉपर जो है वो केज को साफ़ नहीं किया, मटकी को साफ़ नहीं किया और बर्ड बगैर किसी मसले के, बगैर किसी ब्रीडिंग के चांस के उसके अंदर बैठा हुआ है। तो इसका सलूशन क्या है? अगर तो आप 110% कन्फर्म है कि यार बर्ड जो है वो 20 दिन से बैठा हुआ है, 30 दिन से बैठा हुआ है, लेकिन ब्रीड का कोई चांसेस नहीं है, मैटिंग नहीं हुई है, पेयरिंग प्रॉपर नहीं है, तो ये कैसे ब्रीड करेगी? तो आपने जस्ट एक सलूशन की तरफ आना है। आपने फ़ौरन मटकी हटा देनी है ताकि वो खुली हवा में रहे, खुद को सेट करे। बाद की बात है पेड़ लगना, मैटिंग होना, फिर दोबारा से मटकी लगाना। अब एक तो ये सिचुएशन है कि आप पहले मटकी उतार देंगे, वो सेट हो जाएगी और बच जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं करना कि वो अंडों पर हो, आप मटकी उतार दें तो उसने अंडे नीचे फेंक दें। आपको मैं कंफर्मेशन के साथ कह रहा हूँ कि अगर आप कंफर्म है क्रॉस नहीं हुई, मैटिंग के चांसेस नहीं है, 20 दिन से 30 दिन से बस अंदर ही बैठी है, अभी भी वेंट नहीं फूली, तो तब आपने इस सोल्यूशन को लेकर चलना है कि मटकी हटा देनी है। दूसरी बात तरफ आ जाते हैं कि अब आइज़ ख़राब हो गई हैं फीमेल पैरेट की, बाल उड़ गए हैं, यहाँ से बाल झड़ गए हैं, आंखों से पानी आ रहा है या आंखें चिपक गई हुई हैं, जुड़ गई हुई हैं। तो इस सिचुएशन में वही सिचुएशन, अब उस फीमेल पैरेट को सबसे पहले अलग करना है, वरना वो एक से दूसरे बर्ड में ट्रांसफ़र स्लोली हो जाएगा। आपने क्या करना है कि मटकी उतारनी है और उस फीमेल को उठा के आपने अलग रख देना है। अगर उसके नीचे अंडे हैं तो वो अंडे उठाकर आपने किसी और फीमेल पैरेट के नीचे रख देने हैं। अगर किसी और फीमेल पैरेट ने अंडे नहीं दिए तो फिर आपको मजबूरी है कि आप उस फीमेल पैरेट को मटकी में रहने दें और ब्रीड लें। लेकिन अगर फीमेल पैरेट आपके पास कोई और है और उसने अंडे दिए हैं तो उसके नीचे अंडे रख देना और उसको फ़ौरन अलग कर देना है। बाद में बताता हूँ कि आपने क्यों उससे ब्रीड नहीं लेनी, क्यों अंडे अलग करने हैं। आपने सोल्यूशन क्या करना है कि उस फीमेल पैरेट को अलग करना है और सर्दियों में आपने उसे धूप में रख देना है। धूप में रखने के साथ साथ दाना पानी रखें और आपने उसकी आइज़ को प्रॉपर जो है वो साफ़ करके, साफ़ किस तरह करना है कि आपने थोड़ा सा वो रुई ले लेनी है, उसको पानी में डिप करके निचोड़ लेना है और उस रुई से उसकी आइज़ साफ़ करके उसमें आपने पॉलीफेक्स आई ऑइंटमेंट, पॉलीफेक्स आई ऑइंटमेंट जो है वो किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाती है, आपने वो ले लेनी है और आपने उसे डेली एक बार यूं ही यूटिलाइज करवानी है, इसी तरह इस्तेमाल करनी है और हर दफ़ा आपने आइज़ को साफ़ करना है, फिर आपने लगानी है। इस सिचुएशन में जब आपको पता लगे कि बर्ड बेहतर होने लग पड़ा है, 20 दिन में, 15 दिन में, महीने में, फिर आपने उसको ट्रांसफ़र करना है, वरना वो फैलता चला जाएगा, उसकी आइज़ जो है वो उभर जाएंगी, उभाड़ बन जाएगा और बड़ा मुश्किल जो है वो एक कंडीशन आपको दिखने को मिल सकती है। तो इस सिचुएशन से बचाना है बर्ड को। जब वो ठीक हो जाएगा तो आपने उसको कॉलोनी में रख लेना है। अब उस क्वेश्चन की तरफ आता हूँ कि आपने क्यों इसके अंडे हटाकर दूसरी फीमेल पैरेट के नीचे रखने हैं,
कि जब इसके बच्चे निकलेंगे तो ये जर्म्स जो है उसके आइज़ के वो बच्चों तक जाएंगे। जब वो बच्चों तक जाएंगे तो वो बच्चे जर्म्स को कैरी कर लेंगे, वो उसके अंदर चले जाएंगे बच्चों के, और कुछ बच्चे मर भी सकते हैं या उनके अंदर ये मसला भी आ सकता है। तो इस चीज़ से बचाने के लिए, वरना अगर आपके पास कोई और बर्ड की ऑप्शन नहीं तो आप इसकी ब्रीड लें, जब बच्चे निकलते हैं इसको फ़ौरन अलग करें और ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दें। इस तरीके से जब आपको बेहतरी नज़र आती है आप उस फीमेल पैरेट को दोबारा कॉलोनी में रख लें। लेकिन यहाँ पर एक कॉमन सेंस वाली चीज़ है कि आपने बर्ड का जब भी ट्रीटमेंट करना है एक बंद कमरे में आ जाना है, वहाँ बर्ड को पकड़ना है, प्रॉपर उसको अच्छे तरीके से हैंडल करके फिर आपने उसको दोबारा वो धूप में रखना है, लेकिन सर्दी में, गर्मी में धूप में नहीं रखना। गर्मी में धूप में रखने की कंडीशन क्या है, सुबह 8, 9, 10 की, इसके बाद नहीं, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है। 8, 9, 10 इसके बाद हरगिज़ नहीं गर्मी के मौसम में। और सर्दी के मौसम में चाहे सारा दिन रखें, लेकिन इतनी करारी धूप में भी सारा दिन नहीं रख देना कि बेचारी जब वो उसको प्यास लग जाए, कोई और मसले मसाइल हो जाए। तो थोड़ा सा टाइम, घंटे के लिए, 1.5 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए सर्दी में, और गर्मी में सुबह 8, 9, 10 की धूप जो है वो आप लगा लें, घंटा, आधा घंटा, तो इनाफ है। इंशाल्लाह बर्ड जो है वो बेहतरी तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके लिए छोटा केज रखें, जब वो परफेक्ट हो जाए ट्रांसफ़र कर दें कॉलोनी में। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको आपके मसाइल का हल ज़रूर मिल गया होगा। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।